Hey, what is up guys? This is Manish and you're watching Manish Review. So guys, आज के इस वीडियो में हम अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू करेंगे Amazon Basics ट्राइपॉड की। तो सबसे पहले करेंगे इसकी अनबॉक्सिंग, उसके बाद में दूंगा इस ट्राइपॉड का रिव्यू। सो विदाउट वेस्टिंग टाइम, लेट्स गेट स्टार्टेड। तो सबसे पहले इसकी करते हैं अनबॉक्सिंग। सो लेट्स बिगिन। तो इसे अनबॉक्स करने के बाद हमें कुछ इस टाइप का हमें ये मिल जाता है। तो ये हमारा जो कि अभी ट्राइपॉड है वो अभी एक बैग के अंदर है। तो यहाँ पर हमें इसके साथ एक बैग भी मिल जाता है। तो सबसे पहले मैं इसे बैग को यहाँ से ओपन कर लेता हूँ चेन से, और इसके अंदर हमें हमारा ट्राइपॉड मिल जाता है। तो ये रहा हमारा ट्राइपॉड, इसे मैं इसके बैग से बाहर निकाल लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे जो आपका ट्राइपॉड है वो एक पॉलीथीन में। तो सबसे पहले इस पॉलीथीन से मैं इस ट्राइपॉड को निकाल लेता हूँ, है ना। तो सबसे पहले यहाँ से ट्राइपॉड को मैं निकाल लेता हूँ। तो अब ये रहा हमारा तो फाइनली हमारा ट्राइपॉड कुछ इस टाइप से दिखता है। तो सबसे पहले यहाँ पर हमें देखने को मिल जाती है अमेज़ॉन बेसिक्स की ब्रांडिंग, मतलब कि ये हमारे अमेज़ॉन बेसिक्स का ट्राइपॉड है। तो ये ब्रांडिंग भी बहुत बढ़िया इसकी है। और यहाँ पर जो हम इसकी बात करें तो इसकी ग्रिप क्वालिटी भी बहुत बढ़िया है। और ये यहाँ पर जैसे इसका मेटल बॉडी भी बहुत बढ़िया है। तो यहाँ पर इसको स्टैंड करके मैं आपको बताता हूँ। चलिए मैं आपको बताता हूँ कि आप इस ट्राइपॉड को स्टेप बाय स्टेप कैसे स्टैंड कर सकते हैं इजीली। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा कि जो एक ऑप्शन दिख रहा होगा ये यहाँ पर, आपको इसको हल्का सा ढीला कर लेना है, मतलब कि इसको घुमा के। तो उसके बाद आपको क्या करना है, जैसे आप इतना करेंगे तो आपको ये नीचे से मतलब कि आप इसे ओपन कर सकते हैं। तो इतना करने के बाद आपको, अगर आपको इसके ऊपर की जो चीज़ें हैं, मतलब आप इसे, मतलब ये जो आप हैंड देख रहे हैं इसमें हैंड का ऑप्शन दिया है, ये वाला। तो अगर आप इसे इजीली करना चाहते हैं तो आप इस वाले ऑप्शन को थोड़ा ढीला या फिर टाइट करके इसे कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको, अगर आपका मोबाइल अपने इस ट्राइपॉड में लगाना है तो इसके लिए आपको एक मोबाइल स्टैंड की ज़रूरत पड़ेगी। तो वैसे तो ये आप किसी सेल्फी स्टिक वगैरह से भी लगा सकते हैं, बट अगर आपको ये ख़रीदना है तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, तो आप वहाँ से जाके ख़रीद सकते हैं। तो अब आपको इसको लगाने के लिए सबसे पहले क्या करना होगा कि एक ऑप्शन दिख रहा होगा, आप यहाँ पर डायरेक्टली इसे घुमा देंगे, मतलब इसको रख के तो घुमाएंगे तो डायरेक्टली यहाँ पर फिट हो जाएगा। तो अब आपको सिंपल इससे घुमा लेना है और इसे एकदम टाइट फिट कर लेना ताकि आपका मोबाइल गिरे ना, है ना। तो ठीक है, इतना करने के बाद अब आपको क्या करना है कि सिंपली अपना मोबाइल यहाँ पर इसमें फिट कर लेना है। तो यहाँ से हम अपना मोबाइल इसमें फिट कर लेते हैं। तो ये हमारा मोबाइल यहाँ पर सक्सेसफुली फिट हो चुका है। तो अब यहाँ से आप अपनी स्क्रीन रिकॉर्डिंग, मतलब कि कोई भी वीडियोस मतलब मोबाइल से शूट कर सकते हैं। तो देख सकते हैं ये हैंड का हम यूज़ कर सकते हैं, जैसे अनबॉक्सिंग वगैरह वीडियो, या फिर हम कोई ऐसी वीडियो शूट करते हैं जिसमें हमें थोड़े से ग्राफिक्स वगैरह देने पड़ते हैं, मतलब कि अच्छी शूट करनी रहती है प्रोफेशनली तरीके से। तो ये हैंड उस टाइम पर काम आता है। तो ये बहुत बढ़िया है। अब मैं आपको उसको बताता हूँ कि आप इसे स्टैंड कैसे कर सकते हैं, मतलब इसकी फुल हाइट कितनी है और कैसे इसे फुल हाइट में लाना। तो इसके आपको यहाँ पर ऑप्शंस मिल जाएंगे जो ये वाले। तो इसे आप सिंपली क्या करना है कि इनके ऑप्शन को, ये क्लिप रहती है, इसको खोलना है और सिंपली आप इसे मतलब क्लिप खोल के बंद कर देनी है ना। जैसे खोलिए और फुल हाइट पे कर दीजिए और ये क्लिप यहाँ से बंद कर दीजिए। तो ये आपका पूरा एकदम ट्राइपॉड सेटअप हो जाएगा। तो यहाँ पर मैं फुल हाइट नहीं कर रहा हूँ, अभी मैंने इसके एक एक जो स्टैंड है वो खोल दिए हैं, बट मैं आपको यहाँ पर अभी पूरी हाइट बताता हूँ इसकी पूरी हाइट कितनी है। सो लेट्स बिगिन। तो जैसा कि यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे इसकी हाइट बहुत ही ज़्यादा है, मतलब कि एक एवरेज जितने का ट्राइपॉड रहता है, जितने इंच का, उस हिसाब से ये बेस्ट ट्राइपॉड है। 50 इंच का है लगभग, हमारे मतलब कंधे तक तो आ ही जाएगा। तो ये बेस्ट ट्राइपॉड है। तो अगर आपको ख़रीदना है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है। तो आगे का इसका रिव्यू ज़रूर देखें।
अनबॉक्सिंग हो चुकी है और मैंने इसके बारे में आपको बता दिया कि आप इसे कैसे मतलब कि इसे ओपन कर सकते हैं और इसे मतलब आप कैसे यूज कर सकते हैं। अब मैं इसका देता हूँ रिव्यू। तो अब इसकी मैं स्टेप बाय स्टेप आपको चीजें बताऊंगा कि क्या इसमें अच्छी चीजें हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ, तो जो सबसे बेस्ट चीज मुझे इस ट्राइपॉड में लगी वो सबसे बेस्ट चीज है इसका मटेरियल। तो ये जो आप देख रहे हैं ये बहुत ही बढ़िया, इसका जो मेटल है वो बहुत ही बढ़िया क्वालिटी का है। इसकी क्वालिटी मतलब कि जैसे अदर भी ट्राइपॉड्स मेरे फ्रेंड्स के मैंने देखे हैं, बट उनका जो ट्राइपॉड्स है वो मतलब क्या होता है कि जो उनके ट्राइपॉड्स रहते हैं उनकी ये क्वालिटी जो इसका मेटल रहता है वो अंदर से खोखला टाइप रहता है, बट इसका जो मेटल है वो बहुत ही बढ़िया। और जो अब इसकी मैं बात करता हूँ सेकंड चीज, जो सेकंड चीज है कि इसका जो वेट है वो ना तो ज्यादा ही है और ना ज्यादा कम ही है। तो इसका जो वेट है बहुत ही बढ़िया है, मतलब कि आप इसे कहीं भी एडजस्टेबल इसको आप कर सकते हैं। और अब जो मैं थर्ड चीज आपको इसकी बताऊं, जो इसकी थर्ड चीज है कि जो इन्होंने कैरी बैग दिया इसके साथ, तो ये देखिए जरा सा है, बिल्कुल छोटा सा है। तो अब आपको इतने बड़े ट्राइपॉड को आप सोचिए इतनी से बैग में कहीं आप ले जा सकते हैं। तो ये एक आपको मतलब जगह भी कम करता है और इतनी सारी आपको मतलब की चीजें भी देता है, तो इसे आप कहीं भी एडजस्टेबल करके ले जा सकते हैं। तो ये बहुत ही बढ़िया क्वालिटी लगी। अब मैं इसकी फोर्थ चीज की अगर बात करूं, तो इसकी जो फोर्थ चीज है वो है इसकी हाइट है 50 इंच, मतलब कि 50 इंच मतलब लगभग हमारे जैसे कि मेरी हाइट लगभग अच्छी खासी हाइट है मेरी, तो ये लगभग मेरे यहाँ तक आ जाता है, लगभग यहाँ तक। तो इसकी हाइट यहाँ पर बहुत ही अच्छी थी। अदर ट्राइपॉड जो इसकी रेंज में मिलते हैं, तो इसकी रेंज में जितने भी ट्राइपॉड्स मिलते हैं उनकी हाइट लगभग इससे कम ही है, इतनी ज्यादा नहीं है। और जो इसकी फिफ्थ चीज लगी मुझे कि यहाँ पर इन्होंने हर जगह एडजस्टेबल चीजें दी हैं, चाहे आप यहाँ से इसे एडजस्ट कर सकते हैं अपने हिसाब से, इसे यहाँ एडजस्ट कर सकते हैं कि आप इजीली अपना इसको रिकॉर्ड करने के लिए वगैरह वगैरह। यहाँ से देखिए जैसे आप इसको एडजस्ट कर सकते हैं अपने, मतलब ये बिल्कुल एडजस्टेबल ट्राइपॉड है। और इस प्राइस और इसका मेरे को जो सिक्स चीज लगी है, जो मैं अपना खुद ऐड कर रहा हूँ इस वीडियो में, ऐड नहीं करने वाला था, जो सिक्स चीज है वो है कि इसका जो प्राइस है इस रेंज में, अगर इसकी हम क्वालिटी को लेकर बात करें तो इस प्राइस में ये बहुत ही बढ़िया। तो ये आपको लगभग 800 के अंडर में मिल जाएगा। अगर आप इसे खरीदना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको इसकी लिंक मिल जाएगी। तो आप इस बहुत ही बढ़िया अमेजोन बेसिक्स के ट्राइपॉड, जो कि अमेजोन की ही कंपनी है, जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में भी लोगो बताया था, तो ये अमेजोन बेसिक्स का है। तो ये बहुत ही बढ़िया ट्राइपॉड है। अगर आप इसे खरीदना चाहते हैं तो इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में है। तो फ्लिपकार्ट एंड अमेजोन दोनों की लिंक दे दूंगा, तो आप जहां से भी आपको अच्छा लगे आप खरीद सकते हैं। तो गाइज सिंपली यही थी आज की वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज लाइक करें और इसे जरूर अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें जो ट्राइपॉड खरीदना चाहते हैं या ट्राइपॉड खरीदने वाले हैं, तो उनके साथ जरूर शेयर करें, क्योंकि ये मैं अपना होनेस्ट रिव्यू दे रहा हूँ इस वीडियो में। और अगर आप इस वीडियो से रिलेटेड आपको कोई भी क्वेश्चन हो तो कमेंट जरूर करें। और सिंपली मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।